नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धीरज कुमार और एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं इंडिया मोटर कार पे। जी हाँ दोस्तों, यहां पे आपको एक बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त ट्रैक्टर देखने को मिल जाएगा। मैं बात कर रहा हूं मेसी का 1035। ये जो ट्रैक्टर है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा वेल मेंटेन है। मैं आपको रियर टायर दिखा दूँ, इसमें लगभग आपको 35% टायर मिलने वाला है। और ये ट्रैक्टर जो है बहुत ही ज़्यादा डीजल सेवर के नाम से मानी जाती है। और इसका जो ब्रेक है दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल रहता है, बहुत ही दमदार रहता है। ये जो ट्रैक्टर है 2014 का है और इसकी कीमत है मात्र 2,10,000 रुपये में। और दोस्तों अगर ये ट्रैक्टर आप लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं भैया का नंबर दे दूंगा, आप उनसे बात कर सकते हैं और ये ट्रैक्टर की डीलिंग ले सकते हैं। इसी तरीके का वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। फिर मिलते हैं दोस्तों ऐसी नेक्स्ट वीडियो पे।